नमस्कार, मैं हूं हरिशंकर व्यास। सेंट्रल हॉल में आपका स्वागत है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारत के रेल यात्रियों को बुलेट ट्रेन का सपना दिखाया हुआ है। इसलिए आज जो रेल बजट पेश हुआ है उसका पहला विचारणीय सवाल यह है कि विकास, सुविधा और सुरक्षा में रेल मंत्री सुरेश प्रभु ने ऐसा कुछ क्या किया है जिससे हम सपने की तरफ बढ़ता हुआ महसूस करें। मुंबई अहमदाबाद के बीच हाई स्पीड कॉरिडोर के लिए एसपीवी रजिस्टर होने की एक बात है, स्टेशनों को आधुनिक वाईफाई से लेस करना दूसरी बात है। 3 साल में सभी को कंफर्म टिकट देने का लक्ष्य और यात्री मालगाड़ियों की रफ्तार बढ़ाना तीसरी बात है। आधुनिकीकरण में पूंजी के नए जुगाड़ की घोषणा भी अहम बात है। उस नाते सुरेश प्रभु ने अपने विजन में बुनियादी ढांचे की जो चिंता की है उससे लगता है कि दिशा सही है। सुरेश प्रभु काम और उम्मीद की कसौटी में खरे हैं। भाड़े में किसी तरह की बढ़ोतरी न होना तात्कालिक तौर पर आम आदमी के लिए फायदेमंद है, मगर इसे बढ़ाने का आधार भी नहीं था। ईंधन व डीजल की कीमतों में गिरावट और मंदी के कुल माहौल में बढ़ोतरी करना महंगा पड़ता। रेल मंत्री ने कमाई बढ़ाने और रेल चलाने के अनुपात को 92% पर रोकने का जो लक्ष्य बनाया है वह आर्थिकी की मंदी में मुश्किल है। हाँ, रेल बजट से यह फिर एहसास हुआ है कि आर्थिकी में तेजी नहीं है। रेल का रेवेन्यू उम्मीद के अनुसार नहीं बढ़ा और आगे के लिए भी यदि ऊंचा लक्ष्य नहीं है तो यह मंदी का प्रमाण है। संदेह नहीं कि एनडीए सरकार को रेलवे मरती अवस्था में मिली है। नई जान फूंकने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सुरेश प्रभु को दायित्व दिया और लक्ष्य बुलेट ट्रेन का बनवाया, पर इस बंदिश के साथ कि निजीकरण नहीं होगा। मोटे तौर पर इस रेल बजट में बुनियादी ढांचे में सुधार के लिए बड़े इरादे बनाए गए हैं। एक रोड मैप बना है और बुजुर्ग महिलाओं को खास सुविधा देने की हल्की फुल्की लोक लुभाव कोशिश है। आज इस पर चर्चा है। इस पर चर्चा के लिए आज मेरे साथ वरिष्ठ पत्रकार मुकुल शुक्ला है। मुकुल जी, रेलवे को लेकर एक धारणा प्रधानमंत्री ने बनवाई हुई है कि बुलेट ट्रेन की तरफ हम जाएंगे, वो हमारा लक्ष्य है। उस नाते ये जो रेल बजट आया है उसमें आगे के विजन या उसकी दिशा के नाते क्या कुछ है? देखिए, इसमें सबसे बड़ी बात है ये ग्रोथ ओरिएंटेड रेलवे बजट है। ये जैसे कि पहले ही जो चलता था, हाँ, कि कुछ भी कर दिया, सिर्फ पैसेंजर का फेयर 5 रुपया कम कर दिया, 10 रुपया कम कर दिया, और शाबाशी लेने की जो प्रक्रिया थी, ममता हो या लालू हो या नीतीश हो, वो प्रक्रिया समाप्त हो गई है। सुरेश प्रभु बड़े सुलझे ढंग से रेलवे के ट्रैक एक्सपेंशन पर, जिसको रोलिंग स्टॉक कहते हैं रेलवे की भाषा में, उसकी एक्सपेंशन पर लगे हुए हैं, कोचेज को इम्प्रूव करने पर लगे हुए हैं। ठीक है, अगर थोड़ा सा भाड़ा बढ़ा भी देते तो अच्छी बात होती। 5-10 रुपए भाड़ा बढ़ने से किसी को इस जमाने में कोई बहुत तकलीफ नहीं होती है। लेकिन ठीक है, 9 स्टेट में इलेक्शन है तो उसके चलते पता नहीं पॉलिटिशियन नहीं, लोक लुभावन को लेकर फिर भी वाईफाई होगा, स्टेशन आधुनिक होंगे, महिलाओं और बुजुर्गों को खास वो महत्व मिलेगा, या टिकट कंफर्म होंगे, ये इस तरह की छोटी बातें तो बहुत है। नहीं, ये तो होनी ही चाहिए ना। हाँ, पर ये बेसिक बातें हैं। मतलब ये अब बुलेट ट्रेन के हिसाब से इंफ्रास्ट्रक्चर उसको लेकर क्या फोकस है? अगर ये इंफ्रास्ट्रक्चर आप क्रिएट नहीं करेंगे तो बुलेट ट्रेन कहां से क्रिएट करेंगे? आप कहीं शून्य में तो बुलेट ट्रेन चलाने नहीं दिया रहे। आपको वातावरण चाहिए, और जब वातावरण तैयार हो जाए, जब एक प्रक्रिया जारी है तो बुलेट ट्रेन अपने आप चलाता है, तब वो थोड़ा सा खटकता नहीं है। अगर आपने सिर्फ बुलेट ट्रेन ला दिया और न वाईफाई है, न महिलाओं को क्या कहते हैं रिजर्वेशन मिल रही, ना सीनियर सिटीजन वैसे ही गिरते फड़कते चले जा रहे हैं, तो आपकी छवि क्या बनती है? नहीं, छवि का नहीं, मैं इसलिए वो सवाल पूछ रहा हूं कि देखिए, वो बड़ा सपना, उस बड़े सपने के लिए पूंजी का बंदोबस्त, उसका जुगाड़, वो सब का क्या ढांचा है, क्या समझ में आ रहा है? सबसे बड़ी बात है कि पूंजी की कभी भी कोई कमी नहीं है। और अगर आप सिर्फ बुलेट ट्रेन की बात कर रहे हैं, नहीं बुलेट ट्रेन नहीं, इंफ्रास्ट्रक्चर मोटे तौर पर। वेस्टर्न फ्रेट कॉरिडोर के लिए जापान चला आ रहा है। कुछ पैसा चीनी भी लगाने को व्याकुल हो रहे हैं। हाँ, क्योंकि वो इस कंपटीशन में पीछे जा रहे हैं। अच्छा,
और अब ये है कि ये फ्रेट कॉरिडोर के लिए भी जब पैसे की कोई कमी, सबसे बड़ी बात है पैसे की कोई कमी नहीं है। हाँ, पैसा काफी सारा है, सिर्फ ये है कि रेलवे को थोड़ा सा और क्या कहते हैं, अपना इंटरनल जनरेशन बढ़ाना चाहिए था। आज के दिन इनकी नहीं, मेरा फिर ये आप जो कह रहे हैं पैसा बहुत है, सब बातें वो तो है, वो तो हमेशा के लिए स्थायी बात है। बुनियादी तौर पे कि भाई इकोनॉमी क्या रेल की ऐसी सुधरी है जिससे कि चलाने का उसका परिचालन कॉस्ट है वो कम हुआ है, कुछ बचत हो रही है, आगे के लिए मुनाफे वाली कुछ बंदोबस्त हो रहा है, कुछ सस्ता लोन मिल रहा है। क्या कुछ आंकड़े आप देखिए, जैसे आपको, जैसे ट्रैक पहले ट्रैक जो लेइंग होता था, ट्रैक डाले जाते थे, हाँ, पहले साल पिछले कांग्रेसियों के जमाने में ये प्रक्रिया 4.5 किलोमीटर से कभी आगे नहीं बढ़ी। इसको प्रभु साहब ने 7 किलोमीटर पर ला दिया है। हाँ। अच्छा, अब उसके बाद उस प्रक्रिया को आगे और बढ़ाने जा रहे हैं, 13 किलोमीटर 17-18 में। हाँ। और 19 किलोमीटर इन 18-19। हाँ। ये बहुत बड़ी बात ये कर रहे हैं और इसके लिए इनको बधाई देनी चाहिए। देखिए हम लोगों में वो बिल्कुल ठीक है कि सुरेश प्रभु को अगर लेकर आए, सुरेश प्रभु के काम का अपना अंदाज, अप्रोच जो है उसमें संजीदगी तमाम बातें शांत अपने वो, लेकिन मैं हर कोई ये कहता रहा है कि इस रेलवे बजट से भी क्योंकि रेवेन्यू जनरेट उतनी नहीं हुई है, जो बैलेंस शीट में जो कायदे से बढ़ना चाहिए वो नहीं हुई है, तो एक तरह से मंदी की मार और अंदरूनी जो कमियां वो जिसकी तरह से, ये इस पर क्या कहना है? देखिए रेलवे में अगर सबसे बड़ी बात है कि रेलवे में जो इन्वेस्टमेंट है ये पब्लिक इन्वेस्टमेंट है। अगर इसमें आप 1 रुपया इन्वेस्ट करते हैं तो 5 रुपया आउटर नॉन रेलवे इकोनॉमी में जनरेट होती है। ठीक है, तो अब ये जो आज जो मंदी का दौर जो आप बात कर रहे हैं, उस मंदी के दौर में क्या ये अच्छा नहीं होगा कि रेलवे में जो हमारा सबसे यानी कारगर ट्रांसपोर्ट सिस्टम है और एकदम ही इसको 25-30 साल की अवसरवादी राजनीति ने बेहाल करके रखा हुआ है, उसका सुधार हो जाए, ये अपॉर्चुनिटी है। देखिए एक तरफ ऑयल प्राइसेस घटी है, हाँ, उससे क्या हो डीजल और इनका खर्चा कम पड़ रहा है, कम पड़ रहा है। लेकिन अब इसी बीच में अगर हम इलेक्ट्रिफिकेशन की तरफ दौड़ लगाते और रेलवे के पास सबसे बड़ी बात है रेलवे अपनी रिसोर्सेस यूज कर रही है, जैसे नहीं, लेकिन उसमें एक ये बात कि LIC से इतना पैसा का वो सहमति हो गई है, SPV बन रहा है उसमें अहमदाबाद मुंबई के कॉरिडोर के लिए। हाँ, नहीं वो ठीक है, पर उसका जुगाड़, उसका वो ठोस उसमें व्यवहारिक तौर पर कितना सही मामला चल रहा है? रेलवे ये सिर्फ पब्लिक टैक्स पेयर के पैसे पर क्यों रहे? देखिए जो टैक्स पेयर का पैसा है उसकी, देखिए हमें नहीं तो बहुत सारी चीजों के लिए बहुत सारी चीजों के लिए बहुत सारे साधन जमा करने हैं। मोदी के पास एक विजन है, उस विजन के अंतर्गत अगर रेलवे मान लीजिए 10 अपना जो इनका एसेट है उसका 10% या 15% लोन में रेज कर ही लेते हैं, तो इससे कोई बहुत बड़ी आफत आने वाली नहीं, इससे रेलवे की फाइनेंसेस पर हाँ कुछ असर नहीं होगा। बजाबते रेलवे खास करके अकाउंटेबल हो जाएगी, बिकॉज जिसने पैसे दिया उसको तो आपको करना है, हिसाब तो देना पड़ेगा ना। तो उससे रेलवे की अकाउंटेबिलिटी बढ़ेगी और अकाउंटेबिलिटी बढ़ने से जो उनकी परफॉर्मेंस है वो परफॉर्मेंस इंप्रूव। मतलब कुल मिलाकर आप इस रेल बजट से संतुष्ट है और इसको आगे का ग्रोथ का, मैं इसको कहता हूँ ग्रोथ ओरिएंटेड रेलवे बजट। जी मुकुल जी, बातचीत को यहीं समाप्त करेंगे। प्रोग्राम में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हमारा प्रोग्राम अब यहीं खत्म होता है।